कोल्डरिफ कफ सिरप, जिसको पीने से छोटे छोटे 14 बच्चों की जान गई है। कफ सिरप ने मध्य प्रदेश से लेकर राजस्थान तक हड़कंप मचा दिया। ये दवा है या जहर, आइए जानते हैं। इस सिरप में पैरासीटामोल, फिनाइल फेराइन हाइड्रोक्लोराइड, क्लोरफेनामाइल मेलिएट है। अमूमन इस मॉलिक्यूल का इस्तेमाल सर्दी, खांसी, बुखार में होता है, पर इस कफ सिरप को पीने से बच्चों की जान गई है। किडनी में इन्फेक्शन हुआ है, किडनी फेलुअर हुआ, जिसका वजह है इसमें मौजूद डाईएथिलीन ग्लाइकोल नामक केमिकल्स में गड़बड़ी, जिसको लैब टेस्टिंग में 48.06% देखा गया है, जो कि ज्यादा है। थैंक यू सो मच।